हेलो एवरीवन, राधे राधे। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो पार्सल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि ये है मीशो पार्सल की अनपैकिंग। जो मैंने पहले मंगाया था ना 5 पार्सल, उनमें से ये सेकंड नंबर का पार्सल है जो मैंने मंगाया है। ये देखिए, आपको ऊपर इमेज में दिख रहा होगा, मैंने मंगाया है रिंग। इसकी टोटल प्राइस है 200 की रेंज में मुझे ये 6 रिंग मिली है, जो इधर मिलना थोड़ी मुश्किल है। अगर आपको ये अच्छा लगे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिंक लिखे, हम आपको लिंक देंगे। और रही बात इसकी क्वालिटी की, तो क्वालिटी A1, आप आँख बंद कर मंगवा सकते हैं, मतलब भरोसा करके मंगवा सकते हैं। और अगर आपका हमारे ये मीशो पार्सल, अगर आपका वीडियो अच्छा लगे तो आप हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। अपना ध्यान रखें। बाय बाय ऑल ऑफ यू।